जो शदीद दर्द में मुब्तला था। डॉक्टर्स को तिब्बी मुआयने के दौरान इंकशाफ हुआ कि उस शख्स की सांस की नाली में 2 मिलीमीटर का सुराख हो गया है। तहकीक से यह बात सामने आई कि उस शख्स ने छींक रोकने के लिए अपनी नाक और मुंह को सख्ती से ढांप लिया था। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि छींक का आना एक कुदरती अमल है जो आमतौर पर नाक में हल्की खारिश या एलर्जी की सूरत में आती है। छींक ऐसा कुदरती अमल है जो आपकी नाक के अंदर कीड़ा या बैक्टीरिया के खिलाफ दिफा करता है। छींक को अगर जानबूझकर रोका जाए तो यह अमल जानलेवा भी साबित हो सकता है। डॉक्टर का कहना है कि अगर छींक के दौरान मुंह और नाक दोनों बंद हो जाएं तो एयरवेज में दबाव 20 गुना तक बढ़ सकता है। सबसे संगीन सूरत हाल में सांस की नाली फट सकती है, जिसके नतीजे में दम घुट सकता है या दिमाग में खून भी बह सकता है। दम घुट सकता है या दिमाग में खून भी बह सकता है।